नेपाल में जो बाढ़ आई, साइंटिस्ट का कहना है कि वो बाढ़ की वजह एक भूस्खलन थी, जिसकी वजह से नदी जाम हो चुकी थी, जिसकी वजह से पानी भरता गया करीब 20 किलोमीटर दूर तक। और उसके बाद अचानक से ये लैंडस्लाइड हुआ और अचानक से इतनी तेज़ी से पानी बहने लगा। लेकिन अमेरिका का कहना है कि वहाँ कोई भी ऐसा ज़लज़ला नहीं आया, ना भूस्खलन हुआ, जिसके वजह से ये बाढ़ आई है। अब इसकी हकीकत क्या है, ये बाद ही पता चलेगा।